गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप सबों का वंस अगेन हार्दिक अभिनंदन। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक बेहतरीन श्रृंखला सॉल्व करेंगे, देखेंगे हिस्ट्री के कितने महत्वपूर्ण प्रश्न जो होंगे आ सकते हैं आपके एग्जाम में, तो ध्यानपूर्वक इसको सुनिएगा। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, लेट्स एंजॉय। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर होगा, वो होगा इंडस वैली सिविलाइजेशन से। विच ऑफ द फॉलोइंग फीचर्स वेयर सीन फॉर द फर्स्ट टाइम इंडिया ड्यूरिंग द इंडस वैली सिविलाइजेशन। पहली बार क्या क्या देखा आपने? स्टैंडर्डाइजेशन वेट मेजर्स, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, कल्टीवेशन ऑफ राइस, टाउन प्लानिंग। तो सबसे पहली बार तो इसमें टाउन प्लानिंग होगा, और एक और चार तो डेफिनेटली होगा, लेकिन एनिमल्स नहीं होगा क्योंकि एनिमल्स का शुरुआत तो बहुत पहले हो चुका था। तो केवल और केवल एक और चार ही है। पीपल्स ऑफ द इंडस वैली सिविलाइजेशन अचीव मेनी नोटेबल एडवांसेस इन टेक्नोलॉजी इंक्लूडिंग ग्रेट एक्यूरेसी इन देयर सिस्टम एंड द टूल्स फॉर मेजरिंग द लेंथ एंड द मास। फायर बैकेट ब्रिक्स which were uniform in size and moistures, resident were important in building baths and sewage structure, and are evidence that Harappans were among the first to develop a system of standardized weights and measures. The consistency of brick size across cities also suggest unity across the various अर्बन एरियाज विच इज एविडेंस ऑफ ब्रॉडर सिविलाइजेशन। आदमगढ़ इन MP एंड भगोर इन राजस्थान बिलोंगिंग टू मीजोलिथिक एज प्रोवाइड द अर्लीस्ट एविडेंस फॉर द डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स इन द इंडियन पार्ट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट। This could around 5000 BC. Thus, the domestication of animals started ways before the Indus Valley civilization. Neolithic people were the first food producer. Neolithic people lead a settled life and produce ragi, horse, gram, rice. Neolithic sites such as कोल्डीवा और महागर इन प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट ऑफ UP आर नन फॉर द कल्टीवेशन ऑफ राइस इन द 5th millennium BC। हड़प्पन कल्चर वेयर डिस्टिंग्विश्ड बाय इट्स सिस्टम ऑफ टाउन प्लानिंग। बोथ हड़प्पा एंड मोहनजोदाड़ो हैड अ सिटाडल और एक्रोपोलिस एंड दिस वॉज पॉसिबल ऑक्युपाइड बाय मेंबर्स ऑफ द रूलिंग क्लास। बिलो द सिटाडल इन ईच सिटी दे ले अ लोअर टाउन विथ ब्रिक्स हाउस दैट वेयर इनहैबिटेड बाय द कॉमन पीपल। एंड रिमार्केबल थिंग अबाउट द अरेंजमेंट्स ऑफ द हाउस इन द सिटीज इन दैट दे फॉलोड अ ग्रिड सिस्टम with road cutting across the one another virtually at the right angles. Which of the following statement are correct regarding Harappan civilization? Harappan people believe in the ghost and use amulets as a protection against them. People worship in temples. They obtain copper from copper mines of Rajasthan. Elephants were well known तो हड़प्पा। तो इसमें केवल और केवल एक सही है, तीन सही है, चार सही है, तो दो गलती है, दो छाटी है सही, एक दो चार, दो तो बिल्कुल होगा ही नहीं, एक तीन चार। एमुलेट्स हैव बीन फाउंड इन द लार्ज नंबर्स इन हड़प्पा सिविलाइजेशन। इन द ऑल प्रोबेबिलिटी द हड़प्पन्स वेयर बिलीव दैट घोस्ट एंड इविल फोर्सेस वेयर कैपेबल ऑफ हार्मिंग दैम, देयरफॉर दे यूज amulets as a protection against them.
inhabitants of Harappa civilization worship gods in the form of trees, animals, and human beings, but the gods were not placed in the temples. People of Harappa used many tools and implementation of stone, but they were very well acquainted with the manufacture and the use of bronze. Ordinarily, the bronze was made by smith by mixing tin with copper, but they occasionally why are you laughing here? Okay, neither tin nor copper was easily available to the Harappan. Bronze tools don't abound in the region. The impurities of the ore show that the copper was obtained from Khatri copper mines of Rajasthan. The bronze tools and the weapons recovered from the Harappa sites contain a smaller percentage of tin, believed to be brought from Afghanistan. Although the Harappa practiced agriculture, animals were raised on a large scale. Oxen, buffalo, goats, sheep and pigs were domesticated. Humped bulls were favored by the Harappas. Elephants were well known to the Harappa, who were also acquainted with the rhinoceros. Which of the following was the coastal cities of Indus Valley civilization? It's a Dholavira, Surkhurda, it's a Kalibanga. You know about that? Dholavira, Surkhurda, and Kalibanga. Which are the correct? Coastal city. Just 1 and 2. Indus Valley civilization was a Bronze Age civilization, spreading from today's northeast Afghanistan to Pakistan and northwest India. The civilization flourished in the river basin of the Indus and the Ghaggar Hakra River. There are 7 important cities in the Indus Valley civilization. That is Mohenjo-daro, Harappa, Surat-Kurda, Kalibanga, Lothal, Chandodaro, and Dholavira and Banwali. Out of them, Surat-Kurda, Lothal, and Dholavira were the important port towns in Indus Valley. Consider the following statement regarding Indus Valley cities. Remains of rhinoceros are found from Amari. Bones of horse have been discovered from Aladino. Kerala no Dhoro was a salt production center. I think it's a very tough question, because you know that B should be not your answer. That's good. You can eliminate easy your answer. Amri is an ancient settlement belonging to Indus Valley civilization. It is located in the modern day Sindh, Pakistan, that goes back to the 3600 BCE. Amri was revealed that the actual remains of rhinoceros. Bones of a horse have been discovered from Surat-Kurda. It is an archaeological site located in Kutch district of Gujarat. Kerala no Dharo, also known as Padri, is an archaeological site in Gujarat. Kerala no Dharo is a name, ek naam hai. Kerala no Dharo, jisko Padri bolte hain, ek archaeological site hai Gujarat mein, jo ki Indus Valley civilization se juda hua hai. This unwalled village is thought have involved with the production of salt by evaporating seawater. With the reference to the Rig Vedic age, consider the following statements. Samiti was a council of elders
Sabha was a general assembly of entire people. Basic unit of political organization was a gram. I think nothing was right. Yes, during the Rig Vedic period, Aryans were mostly confined to the Indus region. Rig Veda refers to the Sapt Sindhu or the land of the seven rivers. This includes five rivers of Punjab, जैसे कि झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज, along with Indus and Saraswati. The political, the social, the cultural life of the Rig Vedic period or people can be traced from the hymns of the Rig Veda. The basic unit of the political organization was Kula, या फिर family. Several families joined together on the basis of their kinship to form a village or gram. बहुत सारे परिवार मिलकर एक ग्राम का निर्माण करते थे. The leader of gram was known as gramani. गांव के मुखिया को या गांव के प्रधान को gramani कहा जाता था. The group of village constitute larger unit called visu. और जब ढेर सारा गांव मिल जाता था तो एक visu बनता था. It was headed by विषयपति और इसका प्रधान जो होता था वो विषयपति होता था. The highest political unit was called jana. जो सबसे उच्च मतलब एक तरह से राजनीति की इकाई थी उसका था उसको जन कहते थे या जना कहते थे या ट्राइब कहते थे. देर वर सेवरल ट्राइबल किंगडम्स ड्यूरिंग द रिग वैदिक पीरियड. बहुत सारे मतलब किंगडम हुआ करते थे रिग वैदिक समय, जैसे कि भरत था, मत्स्य था, यूद यादूस था, पुरुभव था, पुरुष था. द हेड ऑफ द किंगडम वॉज कोल्ड. और जो साम्राज्य का जो प्रधान होता था उसको राजा कहते थे या राजा. रिग वैदिक पॉलिटी वॉज नॉर्मली मोनार्कल. अधिकांश राजतंत्र हुआ करता था एंड सक्सेशन वॉज हेरिडिटरी. और ये जो उत्तराधिकारी का जो नियम था वो वंशानुगत था. द किंग वॉज एसोसिएटेड या एसोसिएटेड बाय पुरोहित और प्रिस्ट और सेनानी और कमांडर ऑफ द आर्मी इन हिज एडमिनिस्ट्रेशन. हालांकि राजा को सहायता देने के लिए पंडित हुआ करता था, पुजारी होता था, कमांडर इन चीफ होता था, कमांडर इन आर्मी होता था जिस प्रशासन को चलाना होता था. इसके अलावा देयर वर टू पॉपुलर बॉडीज, एक था सभा, दूसरा था समिति. सभा जो था वो इल्डर लोगों का एक तरह से काउंसिल हुआ करता था और समिति था जनरल लोग इसमें भाग लेते थे. सब कोई पूरा का पूरा गांव उठ के इसमें भाग लेता था और समिति कहलाता था वो. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज करेक्ट रिगार्डिंग द अर्ली वैदिक पीरियड. अर्ली वैदिक पीरियड को लेकर क्या क्या आपको लगता है सही है. वुमेन वेयर गिवन इक्वल अपॉर्चुनिटीज एज मैन. जो महिलाओं के अधिकार थे वो पुरुषों के अधिकार के जैसे ही थे. चाइल्ड मैरिज और सती बहुत ही मतलब आम बात थी. और जो देवी देवताएं होती थी उनको मतलब देवियों को प्रजापति कहते थे. तो इम्पोर्टेंट गॉड्स जैसे कि प्रजापति, विष्णु, रुद्र हुआ करते थे. क्या क्या लगता है आपको, क्योंकि आपको पता होगा ऋग वैदिक पीरियड में और इंडस वैली सिविलाइजेशन में क्या डिफरेंस था. तो वैदिक पीरियड में इतना रिचुअल तो प्रधान नहीं था, तो आप जानते ही हैं कि महिलाओं को बराबर अधिकार तो था लेकिन चाइल्ड मैरिज तो बिल्कुल नहीं था. तो इसलिए दूसरा स्टेटमेंट तो खत्म हो गया, केवल एक सही है. देखिए अर्ली वैदिक कहिए या रिग वैदिक करिए एक ही बात है, वो सोसाइटी जरूर पितृत्वात्मक था, पैट्रियार्कल था. तो हाँ, इसका जो बेसिक यूनिट सोसाइटी का था वो फैमिली होता था या ग्राम होता था और इसके हेड को कहते थे ग्रामपति, अभी पढ़ाया था, या गृहपति. मतलब एक विवाह प्रथा था, जनरली एक विवाह होता था लेकिन जो बड़े घराने थे रॉयल फैमिलीज तो वो पॉलीगेमी बहुविवाह करते थे. द वाइफ टुक केयर ऑफ द हाउस होल्ड. महिलाएं जनरली घर का देखरेख करती और पार्टिसिपेट करती सभी प्रकार के सेरेमनी में, कोई दिक्कत नहीं था. वुमेन को मतलब एक तरह से बराबर स्टेटस दिया गया था, बराबर अवसर दिया गया था महिलाओं को जितना कि पुरुषों को दिया जाता था, चाहे वो स्पिरिचुअल और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट को लेकर हो. वुमेन कुड इवन अटेंड द पॉपुलर असेंबली. महिलाएं भाग ले सकती थी, अटेंड कर सकती थी पॉपुलर असेंबलीज को. हालांकि कोई यहाँ पर बाल विवाह का प्रथा नहीं था और जो सती प्रथा था ना वो लगभग अब्सेंट था. रिग वैदिक आर्यंस वर्शिप द नेचुरल फोर्सेस, जैसे कि वो लोग प्रकृति की पूजा करते थे, जैसे धरती, आग, हवा,
वर्षा, थंडर। दे परसोनिफाइड दीज नेचुरल फोर्सेस इन टू मैनी गॉड्स। वो इन चीजों को गॉड से जोड़ दे रहे थे। द इम्पोर्टेंट ऋग वेदिक गॉड्स वेयर पृथ्वी जैसे अर्थ, अग्नि जैसे फायर, वायु जैसे विंड, वरुण जैसे रेन, इंद्र जैसे थंडर। इंद्र वाज उसमें मोस्ट पॉपुलर, इंद्र सबसे फेमस था, मोस्ट पॉपुलर थे। अमोंग द ड्यूरिंग द अर्ली वैदिक पीरियड नेक्स्ट इन द इम्पोर्टेंस टू इंद्रा वाज, इंद्र के बाद था अग्नि, जिसको एक तरह से कह सकते हैं कि आप एक तरह से मध्यस्थ था बिटवीन गॉड्स और पीपुल के बीच में, दो लोगों के बीच में जुड़ाव का अग्नि देवता थे। और वरुण को माना जाता था कि वो नेचुरल नियमों को एक तरह से अपहोल्ड करके रखने वाला है। देयर वर ऑल्सो फीमेल गॉडेस जैसे कि अदिति, उषा, फीमेल गॉडेस भी थी जिसमें अदिति, उषा। देयर वेर नो टेम्पल्स, नो आइडल वर्शिप ड्यूरिंग द अर्ली वैदिक पीरियड। कोई मतलब देखिए ये सब मंदिर और ये जो मूर्ति पूजा था ये सब वैदिक पीरियड, अर्ली वैदिक पीरियड में तो था ही नहीं। प्रेयर्स ऑफर्ड टू द गॉड्स इन द एक्सपेक्टेशन ऑफ रिवार्ड्स, जैसे आज भी हम लोग प्रार्थना करते हैं तो कुछ, हे ईश्वर हमें IAS बना दो, हे ईश्वर हमें कुछ कर दो, ये सब जो बुद्धि है ना वो वैदिक पीरियड से ही हम लोग ढोते आ रहे हैं। जब से सभ्यता का जन्म हुआ ना तब से मनुष्य ने ईश्वर से मांगना सीख लिया, और इसके लिए भगवान को प्रसन्न करने के लिए घी, दूध, चावल, चना, ग्रेन और तरह तरह के ऑफर देते थे हम लोग, ऑफरिंग करते थे जिसको चढ़ावा बोल सकते हैं आप। एलोबरेट रिचुअल्स फॉलोड ड्यूरिंग द वर्शिप, और बहुत प्रकार के जो ताम झाम होता था रिचुअल्स वो किया करते थे। वर्शिप आज भी तो हो रहा है, भले हम लोग आज 5000 साल पहले निकल चुके हैं। विद द रिफरेंस टू द लेटर वैदिक पीरियड, अब हम लोग लेटर पीरियड पर घुस गए हैं। कंसिडर द फॉलोइंग, सतमाना और कृष्णाला वेयर द कॉइन्स यूज बाय मीडिया ऑफ एक्सचेंज, मतलब मीडियम में एक्सचेंज के रूप में सतमान या सतमाना और कृष्णाला का इस्तेमाल होता था। कृष्णा आयस या आयस वॉज द टर्म यूज फॉर रेफर टू द कैटल इन लेटर वैदिक टेक्स्ट। कृष्ण आयस प्रिस्टहुड वॉज द हेरिडिटरी प्रोफेशन, ये जो पंडित लोग बनते थे क्या वो वंशानुगत था कि अगर बाप पंडित हो तो बेटा भी पंडित होगा, ऐसा लेटर वैदिक पीरियड में होता था क्या? विच आर द करेक्ट, आई थिंक इट्स सब के सब नहीं भाई, एक और तीन ही सही है, क्योंकि ये जो कैटल फैटल का बात नहीं किया गया। देखिए लेटर वैदिक पीरियड जो कि 1000 से 600 BC के आसपास माना जाता है, आर्यंस थॉरली सबड्यूड द फर्टाइल प्लेन्स वाटर्ड बाय रिवर्स लाइक यमुना, गंगा, सदा नीरा। लार्जर किंगडम्स वेयर फॉर्म ड्यूरिंग द लेटर वैदिक पीरियड, बड़े बड़े साम्राज्यों का निर्माण होने लगा। मेनी जन्स और ट्राइब्स अब आपस में मिल गए, अमलगेटेड हो गए, और बड़ा सा जनपद, महाजनपद का निर्माण किया, राष्ट्र कहा गया जिसको बाद में। हैंस द रॉयल पावर हैड इंक्रीज, रॉयल पावर इंक्रीज हो गया अलोंग विद द इंक्रीज इन द साइज ऑफ किंगडम। ड्यूरिंग द लेटर वैदिक एज फॉरेन ट्रेड बिकम एक्सटेंसिव। लेटर वैदिक पीरियड और पीपल वेयर फैमिलियर विद द सी, दे ट्रेडेड विद कंट्रीज लाइक बेबीलोन। ए क्लास ऑफ हेरिडेटरी यानी मर्चेंट जिसको बनिया बोलते थे उस समय एग्जिस्ट में आया। वैश्य ऑल्सो कैरिड ऑन द ट्रेड एंड कॉमर्स, वैश्य लोग भी ट्रेड और कॉमर्स किया करते थे। दे ऑर्गेनाइज देमसेल्व इनटू गिल्ड्स, वो लोग गुट गुट बनाते थे, गुच्छे में रहते थे, जिसको आज एक तरह से हम लोग कॉल क्या कहते हैं, कार्टल सिस्टम या गन, ये गनास बोलते थे, गनास। बिसाइड निस्क
निस्क जो है गोल्ड कॉइन है ऑफ द रिग वैदिक पीरियड। गोल्ड एंड सिल्वर कॉइन्स लाइक जैसे कि सतमाना कृष्णाला भी इस्तेमाल किया जाता था एक तरह से मीडिया ऑफ एक्सचेंज के रूप में। आयरन का इस्तेमाल बहुत ही भयानक होने लगा जोरदार पैमाने पर, मतलब बृहद स्तर पर एक्सटेंसिवली, एंड इनेबल द पीपल टू क्लियर द फॉरेस्ट, जंगलों को काटने का एक तरह से इनको मतलब एक बहुत बड़ा हथियार मिल गया टू ब्रिंग मोर एंड मोर एंड मोर लैंड अंडर द कल्टिवेशन। अब जमीन पर खेती की जाने लगी, और उस समय एक टर्म आया था श्याम, श्याम का मतलब होता है कृष्ण, आयस, वेर यूज टू रेफर टू आयरन। उस समय आयरन को कृष्ण आयस कहते थे, जो आगे चलकर मतलब जानते ही आप वैदिक टेक्स्ट में मिलता है सर। सोसाइटी बच चुकी थी ब्राह्मण में, क्षत्रिय में, वैश्य में, शूद्र में, और ये वर्णा सिस्टम जो था ना वो थॉरली मतलब एक तरह से एक्सप्लेन किया गया था वैदिक पीरियड में, लेटर वैदिक पीरियड में पूरी तरह से स्थापित हो चुका था लेटर वैदिक पीरियड में ये वर्ण सिस्टम। गॉड्स ऑफ द अर्ली वैदिक पीरियड जो पहले के भगवान हुआ करते थे, चाहे वो इंद्र हो अग्नि हो, उनका महत्व खत्म हो चुका था, मतलब लॉस्ट देयर इम्पोर्टेंस। प्रजापति जिसको क्रिएटर बोलते थे, विष्णु को प्रोटेक्टर बताया गया, रुद्र को डिस्ट्रॉयर बताया गया, बिकम प्रोमिनेंट, तो प्रजापति महान हो गए। विष्णु क्रिएटर प्रोटेक्टर है, रुद्र जो है डिस्ट्रॉयर है, वो सब फेमस होते चले गए ड्यूरिंग द लेटर वैदिक पीरियड। सेक्रीफाइसेस वेर स्टिल इम्पोर्टेंट, हालांकि आज भी सेक्रीफाइसेस का महत्व तो है और पहले भी था बेटर, लेकिन उसमें थोड़ा सा रिचुअल कनेक्टेड विद देम बिकम मोर एलोबरेट अब। लेकिन रिचुअल जो होता था ना पहले, मतलब वैदिक पीरियड की तुलना में लेटर वैदिक पीरियड में रिचुअल्स जो है ना वो भयानक स्तर पे होने लगा, बड़े बड़े यज्ञ होने लगे। द इम्पोर्टेंस प्रेयर्स डिक्लाइन, द इम्पोर्टेंस ऑफ प्रेयर जो प्रार्थना का जो महत्व होता था वो खत्म होने लगा, डिक्लाइन हो गया, एंड दैट ऑफ द सेक्रीफाइसेस इंक्रीज। लेकिन बलि प्रथा सेक्रीफाइस सिस्टम जो है ना वो फेमस होता चला गया, प्रार्थना घट गया। प्रार्थना लगता था उन लोगों को ईश्वर का प्रसन्न करना, तो अब तो ईश्वर को खुश करने के लिए कुछ ना कुछ तो त्याग करना पड़ेगा, प्रार्थना से कुछ नहीं होने वाला। प्रीस्टहुड ये जो पंडितगिरी एक प्रोफेशन बन गया, जो कि हेरिडिटरी हो चला गया, जो आज पंडित वो कल का पंडित होगा, जो कल का पंडित है वो परसों का पंडित होगा, पंडित पे पंडित, लेयर दर लेयर पंडित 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 होता चला गया, वही लोग वही काम करेंगे फिक्स हो चुका था। द फॉर्मूला फॉर सेक्रीफाइसेस वेयर इन्वेंटेड, अब ये सेक्रीफाइसेस के तरीके ढूंढे जाने लगे कि भगवान को प्रसन्न करने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा, एलोबरेटेड बाय प्रीस्टली क्लासेस, और ये तो राजा महाराजाओं के द्वारा तो और भी मतलब भव्य होने लगा। देयरफॉर टुवर्ड्स द एंड ऑफ द पीरियड देयर वाज अ स्ट्रांग रिक्रिएशन, मतलब एक तरह से इस लेटर वैदिक पीरियड के आते आते अंतिम होते होते मतलब इसमें एक प्रतिक्रिया उत्पन्न हो गया इसके खिलाफ, इस वैदिक सिस्टम के खिलाफ, इस मतलब प्रिस्टली डोमिनेशन के खिलाफ, ये बड़ी बड़ी जो ताम झाम, ये जो रीति रिवाज, ये जो परंपराएं, ये जो रिचुअल्स, ये जो कर्म कांड, सो कोल्ड मतलब एक तरह से बलि प्रथा, इसका खूब विरोध होगा आगे चल के, होने वाला था क्योंकि जैनिज्म और बौद्धिज्म आने वाला था। कंसेप्ट करिए, यजुर्वेद कंसिस्ट ऑफ वेरियस डिटेल्स ऑफ रूल्स टू बी ऑब्जर्व एट द टाइम ऑफ सेक्रीफाइसेस, जब आप आहुति देते हैं, यज्ञ की आहुति देते हैं, यज्ञ में आहुति देते हैं, ओम त्रिम त्रणाम प्रोम जो भी आप करते हैं, उस समय जो कुछ नियम जो होते हैं उसको मतलब क्या यजुर्वेद में बताया गया मतलब स्पष्ट रूप से। ब्राह्मण्स आर द फिलोसॉफिकल टेक्स्ट डीलिंग विद द टॉपिक लाइक जैसे कि आत्मा परमात्मा ओरिजिन ऑफ द वर्ल्ड मिस्ट्रीज ऑफ द नेचर। ब्राह्मण में सच्चे ग्रह है क्या। अरण्यक्स आर द फॉरेस्ट बुक्स विच डील्स विद द मिस्टिज्म राइट्स रिचुअल्स सेक्रीफाइसेस विच आर द करेक्ट। आई थिंक वन एंड टू वन एंड थ्री ओनली एंड ओनली वन एंड थ्री इज द राइट आंसर। यू नो अबाउट दैट द वर्ड वेद ये ड्राइव किया गया है वेद से जिसका मतलब होता है जानना। In other words, the Ved signifies superior knowledge.
एडवांस नॉलेज, वेद का मतलब होता है एडवांस नॉलेज, जिसके पास वेद है उसके पास ज्ञान है, और वो ज्ञान सामान्य ज्ञान नहीं है, बहुत ही खतरनाक सुप्रियर सर्वोत्तम ज्ञान है। द वैदिक लिटरेचर कंसिस्ट ऑफ फोर वेदास, जिसमें ऋग वेद, यजुर्वेद, सामवेद, यथर्वेद। ऋग वेद द अर्लिएस्ट ऑफ द फोर वेद्स, उसमें 1028 28 जो है ना, मतलब हाइमंस है। हाइमंस वेयर संग इन प्रेज ऑफ वेरियस गॉड्स, ये भगवान की मतलब स्तुति में गाया जाता है। यजुर्वेद जिसमें कि वेरियस डिटेल्स ऑफ रूल्स टू बी ऑब्जर्व एट द टाइम ऑफ सेक्रीफाइस, जब आप यजुर्वेद का अध्ययन करते हैं तो उसमें आप पाते हैं कि इसमें जो सेक्रीफाइस के जो नियम है उसको ध्यान में रखना पड़ता है। सामवेद में कुछ मतलब प्रपोज किया गया है, जब आप सेक्रीफाइस दीजिएगा तो उसमें कुछ गाना गाना पड़ेगा, आपको कुछ उच्चारण करने पड़ेंगे, कुछ टोन निकालना पड़ेगा, ईश्वर को मधुर संगीत पसंद होता है, ऐसा कुछ मतलब बताया गया होगा शायद। तो उसमें ईश्वर को स्तुति देने के लिए, ईश्वर को याद करने के लिए आपके जो स्वर होने चाहिए वो बहुत ही बेहतरीन होने चाहिए। इट इज कॉल्ड द बुक चैंट्स, मंत्र उच्चारण करना। इंडियन म्यूजिक शायद यहीं से निकला के आया है क्या। और फिर बात आती है अथर्वेद की, जिसमें कि बहुत सारे जो रिचुअल्स होते हैं, जो आप कह सकते हैं कि एक तरह से अंधविश्वास कहिए या परंपराएं कहिए, जो मान्यताएं कहिए, जादू टोना कहिए, सब सब आपको अथर्वेद में मिलेगा। बिसाइड्स ऑफ द वेद्स, वेद्स के अलावा देयर आर सेक्रेट बुक्स, अदर सेक्रेट वर्क्स लाइक, जैसे कि ब्रह्मंस है, उपनिषद है, अरण्यक है, ग्रंथ है, महाभारत है, रामायण है। ब्रह्मंस आर द ट्रीटीज रिलेटिंग टू द प्रेयर एंड सेक्रीफिशियल सेरेमनी। द उपनिषद आर फिलोसॉफिकल टेक्स्ट, उपनिषद क्या है, फिलोसॉफिकल टेक्स्ट डीलिंग विद टॉपिक जैसे कि सोल क्या है भैया, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, दुनिया कैसे बनी, ये प्रकृति का रहस्य क्या है, सब आपको उपनिषद में मिलेगा। अरण्यक, अरण्यक का मतलब होता है जंगल बुक, एंड डील विद मिस्टिज्म, रहस्य, राइट्स, रिचुअल, सेक्रीफाइस, सब बताया गया अरण्यक में। विथ द रेफरेंसेस टू द वैदिक कल्चर, विश्वावारा घोषा लोपा मुद्रा, ये तो पता ही है, बहुत ही फेमस लेडीज है सब, वुमेन पोएट्स ऑफ अर्ली वैदिक एज। घोषा, लोपा मुद्रा, विश्वावारा या विश्वा विश्वा विश्वावारा घोषा लोपा मुद्रा अवेयर वुमेन पोएट्स ऑफ अर्ली वैदिक एज। वुमेन देयर डिग्निफाइड एंड रिस्पेक्टेबल स्टेटस इन अर्ली वैदिक सिविलाइजेशन, जैसा कि आप जानते हैं महिलाओं की स्थिति वैदिक पीरियड में बहुत ही अच्छी थी। वुमेन वेयर ऑनर्ड एज वेल एज एम्पावर्ड इन द अफेयर्स ऑफ द होम एंड द फैमिली। दे आर ऑल्सो ऑनर्ड बाय द पार्टिसिपेशन इन ऑल द सोशल कल्चरल एक्टिविटीज। वुमेन कुड अटेंड असेंबलीज एंड ऑफर सेक्रीफाइसेस अलोंग विद देयर हस्बैंड। लोपा मुद्रा वॉज द वाइफ ऑफ अगस्त्या, सागर अगस्त्या का पत्नी थी लोपा मुद्रा। द हाइमन इन द ऋग वेदा इज अट्रीब्यूटेड टू हर। टू सुक्ता ऑफ 10th मंडल ऑफ ऋग वेद इज कंटेनिंग 414 वर्सेस हैव बीन अट्रीब्यूटेड टू घोषा विद द रेफरेंस टू द मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन। विच ऑफ द फॉलोइंग इंस्टीट्यूशन वे आर प्रेजेंट ड्यूरिंग द मौर्यन एम्पायर। अब हम लोग मौर्यन एम्पायर में घुस गए हैं, तो पूछा जा रहा है कि मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन में कौन सा इंस्टीट्यूशन जो है ड्यूरिंग मौर्यन पीरियड। पुलिस स्टेशन, सुप्रीम कोर्ट, सेंसस, डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, सबके सब सही है क्या। कौटिल्या मेंशन द एग्जिस्टेंस ऑफ बोथ सिविल एंड क्रिमिनल कोर्ट्स। चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एट द कैपिटल, उसको धर्म महा मंत्री कहा जाता था, धर्म महामंत्री, धर्मा
धर्मा धर्मात धर्मात धर्मातिकरण का लिखा है, धर्म मातिकरणी जो भी हो धर्मा से जुड़ा हुआ है। देयर वेयर ऑल्सो सबऑर्डिनेट कोर्ट्स एट द प्रोविंशियल कैपिटल एंड द डिस्ट्रिक्ट अंडर द अमत्स, अमत्स के नीचे, अमत्स के अंडर प्रोविंशियल कोर्ट होता था, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होता था। डिफरेंट काइंड्स ऑफ पनिशमेंट जैसे कि सजा होता था, इम्प्रीजन, जेल होता था, हाथ काट लिया जाता था, अंग भंग हो जाता था, यहाँ तक कि प्राण छीन लिया जाता था। टॉर्चर वाज इम्प्लॉयड टू एक्सट्रैक्ट द ट्रूथ, कभी कभी तो सच्चाई उगलने के लिए जो डंडे का इस्तेमाल आज हम लोग देखते हैं वो मॉडर्न पीरियड में भी था। पुलिस स्टेशन वेयर फाउंड इन द ऑल प्रिंसिपल सेंटर, जितने भी मुख्य केंद्र थे वहां पर एक खाना होता था, पुलिस स्टेशन। बॉट कौटिल्य एंड अशोका एडिक्ट्स द मेंशन अबाउट जेल एंड जेल ऑफिशल्स। धर्म या धम्म महामात्रास वे आस्क बाय अशोक टू टेक स्टेप्स अगेंस्ट अनजस्ट इम्प्रिजनमेंट, रिमिशन ऑफ सेंटेंसेस इज ऑल्सो मेंशन। अशोक के इंस्क्रिप्शन में सजा माफ करने का भी जिक्र किया गया है, सजा को कम करने का जिक्र किया गया है। द टेकिंग ऑफ द सेंसस वॉज रेगुलर ड्यूरिंग द मौर्यन पीरियड। द विलेज ऑफिशियल वेयर टू नंबर द पीपुल अलोंग विद द अदर डिटेल, जैसे कि उनका जात क्या है, पेशा क्या है, उनके पास जानवरें कितने हैं। और ये सेंसस जनगणना जो था वो किया जाता था म्यूनसिपल ऑफिस के द्वारा, टू ट्रैक द मूवमेंट ऑफ द पॉपुलेशन बोथ फॉरेन एंड इंडिजिनियस। डेटा कलेक्टेड वेयर क्रॉस चेक, इसके लिए जासूस बैठाया गया था डेटा का क्रॉस चेकिंग के लिए। सेंसस अपीयर्स टू बी अ परमानेंट इंस्टीट्यूशन इन द मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन। डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री हैड कंट्रोल द रिटेल एंड होलसेल प्राइस ऑफ गुड्स एंड ट्राई टू इंश्योर देयर स्टेडी सप्लाई थ्रू इट्स ऑफिसर्स कॉल्ड अध्यक्ष। डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री एट कंट्रोल द रिटेल एंड होलसेल प्राइसेस ऑफ गुड्स एंड ट्राइड टू इंश्योर देयर स्टेडी सप्लाई थ्रू इट्स ऑफिसर कॉल्ड अध्यक्ष। इट ऑल्सो कंट्रोल वेट्स एंड मेजर्स, लेविड कस्टम ड्यूटीज, रेगुलेटेड फॉरेन ट्रेड। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, अशोकन एडिक्ट्स वेयर रिटन इन पाली, प्राकृत, संस्कृत, सन ड्राइड एंड बर्न ड्राइड, अ बर्न ब्रिक वेयर द प्रिंसिपल बिल्डिंग मटेरियल्स यूज ड्यूरिंग द मौर्यन एम्पायर। विशाख दत्त का जो मुद्रा राक्षस है वो डिटेल बताता है अशोक के कलिंगा वार के बारे में। इसमें पहला स्टेटमेंट डेफिनेटली सही है, तीसरा स्टेटमेंट भी सही है, तो इसमें कोनों के कोनों सही नहीं है। ये क्या हो गया, मुद्रा राक्षस किसके द्वारा लिखा गया, विशाख दत्त के द्वारा, उसमें कलिंग युद्ध के बारे में नहीं है भैया, इसमें करेक्ट पूछा जा रहा है, कोई भी सही नहीं है। पहला स्टेटमेंट तो डेफिनेटली गलत था, यस, दूसरा भी बिल्कुल गलत था। पहला अशोक का जो एडिक्ट्स है वो और भी भाषा में लिखा गया लेकिन संस्कृत में नहीं लिखा गया, सबसे बड़ी बात यही है, इसलिए गलत हो गया। और दूसरा तो डेफिनेटली लकड़ी का बना हुआ है, लेकिन ये विशाख मुद्रा राक्षस जो है ना वो विशाख दत्त का है, तो ये किसके बारे में बता रहा है, विशाख दत्त का नहीं है तो किसका है मुद्रा राक्षस, देखते हैं क्या गलती हो गया। इंस्क्रिप्शन ऑफ अशोक वेयर डेसिफर्ड, पहली बार जो इसको पढ़ा गया था वो 1837 में पढ़ा गया था जेम्स प्रिंसेप के द्वारा, और ये जो लिखा गया है पाली लैंग्वेज में और कहीं कहीं तो प्राकृतिक में भी मिला है, प्राकृत भाषा में। द ब्रह्मी स्क्रिप्ट वॉज इम्प्लॉयड फॉर राइटिंग, ब्रह्मी स्क्रिप्ट का भी इस्तेमाल किया गया है। लैंग्वेज देखिए दो है, एक तो प्राकृत दूसरा पाली, और स्क्रिप्ट जो है जैसे कि स्क्रिप्ट की बात करें तो ब्रह्मी स्क्रिप्ट में इसमें इस्तेमाल किया गया है।
लेकिन नॉर्थ वेस्टर्न इलाका में जाइएगा तो अशोक का जो स्क्रिप्ट है वो खरोष्टी भी है। देर आर वेयर 14 मेजर, 14 मुख्य मतलब शिलालेख है। दो को जो है ना वो कलिंगा एडिक्स है। द टू कलिंगा एडिक्स वर फाउंड इन द न्यूली कंक्वर्ड टेरिटरी। जो मेजर पिलर एडिक्स वेयर इरेक्टेड इन इंपॉर्टेंट सिटीज। दिस एडिक्स ऑफ अशोक डील विद द अशोकास धम्म एंड ऑल्सो इंस्ट्रक्शन गिवेन टू हिज ऑफिशियल्स। 13 नंबर रॉक, जो 13वां नंबर का जो शिलालेख है वो मतलब पूरा डिटेल में बताता रहा है कि कलिंग युद्ध क्यों हुआ, क्या उसके परिणाम निकले। उसके बाद 7वां, जब आप पढ़िएगा 7वां पिलर, तो उसमें बताया गया है कि धम्म को कैसे विस्तार दिया जाए। धम्म नीति मतलब एक तरह से आप समझ लीजिए कल्याणकारी काम, द समरी ऑफ हिज एफर्ट्स टू प्रमोट धम्म। युद्ध के जगह मतलब धम्म नीति विद इन हिज किंगडम। वुड वॉज द प्रिंसिपल बिल्डिंग मटेरियल। लकड़ी जो था उसका प्रमुख मतलब एक तरह से सामग्री होता था, चाहे उसका बिल्डिंग बनाने के लिए मौर्यन पीरियड में। द यूज ऑफ स्टोन स्टार्टेड फ्रॉम द टाइम ऑफ अशोक। और ये जो स्टोन की जो आप बात कर रहे हैं ना, ये अशोक के जमाने से शुरू हुआ। मुद्रा राक्षस जो है ना वो विषाक्त दत्त का है, डेफिनेटली सही बात है विषाक्त दत्त का है, लेकिन ये ड्रामा है जो संस्कृत में लिखा गया है। ऑल्दो रिटन ड्यूरिंग द गुप्ता पीरियड, ठीक है इसको गुप्ता पीरियड में लिखा गया है। मुद्रा राक्षस जो कि विषाक्त दत्त के द्वारा संस्कृत में लिखा गया एक नाटक है, और ये गुप्ता पीरियड के द्वारा लिखा गया था, जिसमें डिस्क्राइब किया गया था कि चंद्रगुप्त का जो अभियान था उसमें कौटिल्य की क्या एक तरह से रोल थी, किस प्रकार से धनानंद को पटका गया था। इट ऑल्सो गिव्स द पिक्चर ऑन दी सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन अंडर द मौर्य। हालांकि इसने मौर्यों के भी बारे में जिक्र किया है, लेकिन ये गुप्ता पीरियड का कहानी है तो आप डेफिनेटली समझ गए कि वो वास्तव में गलत कहाँ था, इसलिए ध्यानपूर्वक सुनिए। पर्शियन रूलर्स लाइक सीरस, डेरिसस प्रथम और जेरेसेक्स इन्वेडेड इंडिया इन एंशियंट टाइम। व्हाट वाज वेयर द इफेक्ट ऑफ द पर्शियन इन्वेजन। भारत पे ये जो पर्शियन लोग आक्रमण किए उसे क्या आखिर क्या हुआ परिणाम कुछ। इससे इंडो इरानियन कॉमर्स बढ़ गया, खरोष्ठी स्क्रिप्ट पॉपुलर हो गया नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में, पॉलिटिकल यूनिफिकेशन ऑफ नॉर्थ इंडिया अंडर मौर्यास। क्या लगता है आपको इसमें तो? सभी के सही है कि एक और दो सही है? एक और दो। इन द 6th सेंचुरी BC व्हेन मगध वाज स्ट्राइविंग टू बिल्ड एन एक्सटेंसिव एम्पायर इन इंडिया। ये 6th शताब्दी 20 6th सदी 6th BC की बात है, 6th सदी BC की बात है, जब मगध जो है मतलब एक तरह से खड़ा हो रहा था, एक्सटेंसिव एम्पायर को खड़ा कर रहा था। उसी समय विदेशी आक्रमण होना स्टार्ट हो चुका था नॉर्थ वेस्ट की तरफ से, उत्तर पश्चिम इलाके से। जो पहला कोशिश था भारत में घुसने का वो था पर्सियन का, और उसके बाद ग्रीक लोग आया। पहले तो पर्सियन लोग आया, फिर ग्रीक आया, हु इंटर इंडिया इनटू देयर फेमस रूलर, जैसे कि आप जानते हैं ग्रीक फेमस रूलर का नाम अलेक्जेंड्रा था, जो कि मैसिडोनिया का शासक था। साइप्रस द ग्रेट वॉज या सीरस द ग्रेट वॉज द ग्रेटेस्ट कंक्वेयर ऑफ द अकेडमियन या अकेमेनियन एम्पायर। ही वॉज द फर्स्ट कंक्वरर, पहला विजेता था, लीड टू द एनएक्सपीडिशन एंड एंटर इन टू इंडिया। तो साइरस, शायद आप साइरस का नाम याद रखिएगा, जो भारत में पहला एक तरह से विदेशी आक्रमण था और विजेता भी बना, हुआ भारत में प्रवेश कर जीत भी लिया। ही कैप्चर गंधार, उसने गंधार को छीन लिया। ऑल इंडियन ट्राइब्स टू वेस्ट ऑफ द इंडस रिवर सबमिटेड टू हिम एंड पेड ट्रिब्यूट। सब ने उसके आगे नतमस्तक हो गए, जितने भी ट्राइब्स लोग थे।
और उनको एक तरह से भेंट बहुत सारे उपहार दिए, गिफ्ट दिए। बात अगर डायनेसियस प्रथम की करें तो ये साइरस का पोता था, पोता। उसने इंडस वैली को भी जीत लिया 518 BC में, पंजाब पे, सिंध पे आक्रमण किया। द रीजन बिकम 20 स्टार पे ऑफ हिज एम्पायर। ये क्या होता है? उसके बाद जेरोक्स ना कुछ जी है, जेरेक्स जो भी हो, जेरेक्सेस यूटिलाइज हिज इंडियन प्रोविंस टू स्ट्रेंथन हिज पोजिशन। ही डिप्लॉयड इंडियन इन्फेंट्री एंड कैवलरी टू ग्रीस टू फाइट हिज अपोनेंट, बट दे वर रिट्रीटेड आफ्टर द जेरेक्सेस फेस्ट डिफीट इन ग्रीस। आफ्टर हिज फेलर द अकेमेनियंस कुड नॉट फॉलो फॉरवर्ड पॉलिसी इन इंडिया। उसके बाद उसने आगे बढ़ने की कोशिश नहीं की भारत पर, और इस प्रकार इंडियन प्रोविंसेस वर स्टिल अंडर द कंट्रोल। हाउ एवर, लेकिन अभी भी, अभी मतलब उस समय की बात कर रहा हूँ, उनके कंट्रोल में रहा था। पर्सियन इन्वेजन प्रोवाइडेड एन इम्पेटस टू ग्रोथ, इंडो इरियानियन कॉमर्स से बढ़ गया। ऑल्सो इट प्रिपेयर द ग्राउंड फॉर द अलेक्जेंड्रा इन्वेशन। एक तरह से सिकंदर के आक्रमण की एक तैयारी, मतलब एक तरह से ग्राउंड, भूमि, धरातल क्रिएट कर दी गई। आइए, स्वागत है, इन्वेजन कीजिए भारत पर। द यूज ऑफ खरोष्टी स्क्रिप्ट, अ फॉर्म ऑफ ईरानियन राइटिंग बिकम पॉपुलर। और ये जो खरोष्टी लिपि हुआ करता था, जो कि बहुत ही फेमस हुआ भारत के उत्तर पश्चिम इलाकों में, और अशोक के कुछ राइटिंग्स भी देखने को मिलते हैं इस भाषा, इस स्क्रिप्ट में, लिपि में। वी वेर एबल टू सी द इन्फ्लुएंस ऑफ पर्शियन आर्ट ऑन द आर्ट ऑफ द मैस मौर्याज। मौर्या के आर्टों में देखिएगा, उसमें पर्शियन का झलक मिलता है, खास करके मोनोलिथिक पिलर्स जो अशोक के द्वारा बनाए गए हैं, और उसके जो कलाकृति यहाँ हैं उनमें भी कहीं ना कहीं मतलब पर्शियन का फेवर या फ्लेवर दिखता है। द वेरी आइडिया ऑफ इशूइंग एडिक्ट्स, अशोक के अंदर जो ये विचार जब आया कि क्यों, मतलब आखिर अपने विचारों को, अपने मतलब धम्म को किस तरह से प्रसारित किया जाए, उसके लिए उसने ईरानियन इन्फ्लुएंस तो कहीं ना कहीं उसको छुआ ही है। शॉर्ट में कह दीजिए तो ईरानियन कनेक्शन विद इंडिया प्रूव मोर फ्रूटफुल देन द शॉर्ट लाइफ इंडो मैसिडोनियन कॉन्टैक्ट। तो पर्शियन इफेक्ट थोड़ा सा ज़्यादा रहा है तुलनात्मक रूप से इंडो मैसेडोनियन कॉन्ट्रैक्ट की तुलना में। पॉलिटिकल यूनिफिकेशन ऑफ नॉर्थ इंडिया अंडर द मौर्या वाज इमीडिएट इफेक्ट ऑफ अलेक्जेंड्राज इन्वेशन। ये अलेक्जेंड्रा के आक्रमण करने के बाद एक तरह से मौर्यों में एकत्रम की, मतलब एकता की भावना जागृत हुई, और वो तो 327 से 325 BC में भारत आया था। द सिस्टम ऑफ स्मॉल इंडिपेंडेंट स्टेट्स केम टू एन एंड। और उसी के बाद से जो छोटे छोटे साम्राज्य हुआ थे, और उनको मिला के महासाम्राज्य, जिसको महाजनपद कहते हैं, उसका निर्माण हुआ। बिटवीन द सिक्स एंड द फोर्थ सेंचुरी BCE मगध बिकम द मोस्ट पॉपुलर महाजनपद। इसके कारण क्या हो सकते हैं? इसके कारण है एक तो स्ट्रेटेजिक जियोग्राफिकल पोजीशन ऑफ मगध, जो कि बिटवीन द अपर एंड लोअर पार्ट ऑफ द गोदावरी वैली। गोदावरी वैली इजी अक्रो एक्सेस ऑफ आयरन और माइंस, मतलब आयरन की बहुत, मतलब आयरन ओर की बहुत ही मतलब आसानी से प्राप्ति। एलिफेंट्स जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता था आर्मी का, वो आसानी से जंगलों में मिल जाता था। तो 2 और 3 तो डेफिनेटली सही है। जी हाँ, बिटवीन द सिक्स एंड द फोर्थ सेंचुरी BCE इन मगध, प्रेजेंट डे बिहार, बिकम द मोस्ट पावरफुल महाजनपद। मॉडर्न हिस्टोरियंस एक्सप्लेन दिस डेवलपमेंट इन अ वैरायटी ऑफ वेज। मगध वॉज इंडोप्ड बाय नेचर
with a certain geographical and strategic advantage. This made her to rise to imperial greatness. His greatness, yeah, his strategic position between the upper and the lower part of the Gangetic Valley. It's a Gangetic Valley. It was a great advantage. It is a fertile soil. Iron ore in the hills near the Rajgir, the copper and iron deposit near the Gaya added to its natural assets. Her location at the center of the highway of trade of those days contributed to her wealth. Elephants, an important component of the army, were found in the forest in the region. The early Buddhist and Jain writers who wrote about Magadha also attributed its power to the policy of the individuals. Ruthlessly ambitious kings, of whom Bimbisara, Ajatasatru, Mahapadma, Nanda are the best known, and their ministers who help implement their policy. The pillar inscription of Mehroli and Allahabad gives some information about it's a Gupta. Mehroli and Allahabad pillars, a pillar inscription, give the information about the reign of Gupta dynasty. Mehroli pillar inscription refers to the achievements of Chandragupta Pratham. This pillar credits Chandragupta with the conquest of the Vanga countries by his battling alone against the confederacy of the enemies united against him. It also credits him for conquest of Wakadaks in a fight that ran across the seven mouth of the Sindhu. It contains verses composed in Sanskrit language. The Allahabad pillar inscription provides a detailed account of the reign of Samudragupta. It refers to the three stages in his military campaign against some of rulers of the North India, his famous Dakshinpath expedition against South India rulers, a second campaign against some other rulers, of North India. The Allahabad pillar inscription mentioned that the Samudragupta defeated 12 rulers in his South Indian expedition. They were Mahendra of Kosal, Vyagraja of Mahakantara, Mantaraja of Karula, Mahendragiri of Pistapura, Swami Datta of Kotuturra, Damna of Irandapalla, Vishnugupta of Kanchi, Nilaraj of Abhamukta, Hasti Barman of Vengi, Ugrasena of Palaka, Kubera of Devarashtra, Dhananjay of Kustalpura. Which of the following foreign traveler visited India during the reign of Gupta dynasty? Megasthenes, Phayan, Ransom. चंद्रगुप्त मौर्य के दौर में आया था फाहियान बेटा, हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था हुएनसोंग,
और मेगास्थनीज तो होगा नहीं, क्योंकि मेगास्थनीज तो आया था किसके दौर में? मेगास्थनीज किसके दौर में आया था? ये तो किसका था? शायद सेलुकस निकेटर का राजदूत था, तो ये तो राज दरबार में आया था चंद्रगुप्त। आई थिंक केवल और केवल दो सही है, क्योंकि मेगास्थनीज जहाँ तक मुझे याद है वॉज एन एंशिएंट ग्रीक हिस्टोरियन, डिप्लोमेट एंड इंड्रो इंडियन एथनोग्राफर एंड एक्सप्लोरर। ही डिस्क्राइब इंडिया इन हिज बुक इंडिका, उसके द्वारा किताब लिखा गया है इंडिका, विच इज नाउ हो गया है बट हैव बीन पार्टली रिकंस्ट्रक्टेड फ्रॉम लिटरली फ्रेगमेंट्स। छोड़िए ना उसे। मेगास्थनीज वेयर आर द फर्स्ट पर्सन टू लीव अ रिटन डिस्क्रिप्शन ऑफ इंडिया। मेगास्थनीज वाज़ द ग्रेट एम्बेसडर ऑफ सेलुकस निकेटर प्रथम, सेलुकस निकेटर इन द कोर्ट ऑफ द चंद्रगुप्त मौर्य। ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। फाहियान जो कि बहुत ही फेमस चाइनीज लिविन था, विजिटेड इंडिया ड्यूरिंग द रेन ऑफ चंद्रगुप्त द्वितीय। आउट ऑफ द 9 ईयर्स स्टे इन इंडिया ही स्पेंट, 6 साल उसने गुप्ता एम्पायर में बिताया। केम टू बी बाय द लैंड रूट, आया तो धरती से था, और कहीं कहीं जैसे कि खोथान, खासगर, गंधार गया, पंजाब गया, पेशावर गया, मथुरा गया, कन्नौज गया, सरावस्ती गया, कपिल वस्तु में भी रहा, कुशीनारा में, पाटलिपुत्रा में, काशी में, बोधगया में, और भी प्लेसेस में घुमा होगा, पता नहीं। ही रिटर्न बाय सी रूट, लेकिन गया बटा सी रूट से, विजिटिंग श्रीलंका से, सिलोन से, जावा से होते हुए। उसका मुख्य उद्देश्य था जहाँ जहाँ बुद्ध देवता ने अपने कदम रखे थे उनको घूमना था, देखना था, कलेक्ट करना था कुछ स्क्रिप्ट, मैन्युस्क्रिप्ट फ्रॉम इंडिया से। ही स्टेड इन पाटलिपुत्रा, 3 साल पाटलिपुत्रा में बिताया है और स्टडिंग किया है संस्कृत, एंड फिर कॉपी भी किया है बुद्धिस्ट टेक्स्ट का। हायान प्रोवाइड्स वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन ऑन द रिलीजियस सोशल इकोनॉमिक कंडीशन ऑफ गुप्ता एम्पायर। देखिए, अकॉर्डिंग टू फाहियान बुद्धिज्म वाज फ्लोरिशिंग कंडीशन इन दी नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया बट इन दी गंगेटिक वैली, लेकिन गंगेटिक वैली में इट वाज स्टेट ऑफ नेगलेक्ट, उत्तर भारत में इसका नामो निशान मतलब ना के बराबर था। ही रेफर्स टू द गंगेटिक वैली एज ए लैंड ऑफ ब्राह्मणिज्म। यहाँ पर तो ब्राह्मण बार बहुत फेमस था, देवी देवता का पूजा होता था। फाहियान मेंशन द अनसेटिस्फैक्टरी स्टेट ऑफ सम ऑफ द बुद्धिस्ट होली प्लेसेस, जैसे कि कपिल वस्तु, कुशीनारा, मतलब कुछ खास जगह नहीं मिला उसको, मतलब अच्छा नहीं लगा सब घूम के उसको। उसका कहना क्या था कि इकोनॉमिक कंडीशन जो था ना, प्रोस्परस, बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही प्रसिद्ध था, बहुत ही प्रोस्परस था यार, समृद्ध था। ऑल्दो हिज अकाउंट इनवैल्यूएबल इन मेनी रिस्पेक्ट, ही डिड नॉट मेंशन द नेम ऑफ चंद्रगुप्त द्वितीय। हालांकि उसने चंद्रगुप्त द्वितीय का नाम तक नहीं लिया, शायद उसका इंटरेस्ट पॉलिटिकल अफेयर्स में ना हो। हिज इंटरेस्ट वॉज प्राइमरली, वो मतलब मुख्य उद्देश्य उसका धार्मिक था। असेसेस एवरीथिंग फ्रॉम द बुद्धिस्ट एंगल, उसने सब कुछ बुद्धिस्ट एंगल से ही देखा होगा। एज ऑब्जर्वेशन ऑन ए सोशल कंडीशन आर फाउंड टू बी द एग्जरेटेड, हो सकता है कि उसका सामाजिक स्थिति देखने का नजरिया जो था कुछ जरूरत से ज़्यादा बढ़ के बता दिया गया। फिर भी उसका अकाउंट बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे लिए इस बात को समझने में कि उस समय देश की स्थिति क्या रही होगी, क्या धार्मिक कंडीशन, सामाजिक कंडीशन, राजनीतिक कंडीशन क्या रहा होगा, कुछ ना कुछ तो हद तक समझ आएंगे। हैंगसोंग भी एक चाइनीज बुद्धिस्ट मॉन्ग था, स्कॉलर था, ट्रेवलर था, ट्रांसलेटर था, जिसने ट्रांसलेट भी किया, ट्रेवल्ड भी किया 7th सेंचुरी BC के समय, 7th सेंचुरी में, नॉट BC, 7th सेंचुरी। और उसने बताया कि किस प्रकार से चाइनीज बुद्धिज्म और इंडियन बुद्धिज्म एक दूसरे को मतलब एक तरह से मदद कर रहे हैं, इंट्रैक्शन हो रहा है इनके बीच। हर्षवर्धन के समय में आया था ये, 5 साल जिंदगी बिताया नालंदा में, और उसके बाद ग्रेट इंडियन यूनिवर्सिटी, इस चूँकि बिहार का सबसे मतलब उस समय का फेमस यूनिवर्सिटी था नालंदा यूनिवर्सिटी। वेनसोंग स्टडी लॉजिक, ग्रामर, संस्कृत, योगाचार, स्कूल ऑफ बुद्धिज्म ड्यूरिंग हिज टाइम एट नालंदा। विद द रेफरेंस टू द गुप्ता एम्पायर कंसिडर दी फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। गुप्ता एम्पायर के बारे में पूछा जा रहा है। देयर वॉज नो स्टेट
interference in the individual's life. अच्छा, the system of punishment was severe and spy system was prevalent. The practice of untouchability began in this period. Untouchability तो कब से चल रहा था यार, began in this period बोल रहे हो आप. एक और तीन ही सही है लेकिन, क्योंकि फायान का अकाउंट अगर देखिएगा गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, तो फायान प्रोवाइड्स यूजफुल इंफॉर्मेशन. ही कैरेक्टराइजेस द गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन एज अ माइल्ड, मतलब बताया कि ठीक ठाक है, मतलब दयालु है लोग गुप्ता पीरियड. देर वर नो रिस्ट्रिक्शन ऑन पीपुल्स मूवमेंट, मतलब लोगों की जिंदगी में दखलंदाजी करने का गुप्ता पीरियड में ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला. लोग जिंदगी मजे से जी रहे थे, फ्रीडम था, स्वतंत्रता था. आज किसी से नहीं कि कभी भी उफा और कभी भी NIA और कभी भी सिटीजन लग जाएगा, ऐसा कुछ नहीं था. देर वॉज नो स्टेट ऑफ इंटरफेरेंस इन द इंडिविजुअल्स लाइफ. हालांकि पनिशमेंट भी बहुत कुछ खास मतलब कड़ा नहीं था, क्योंकि जिंदगी में ज़्यादा जब हस्तक्षेप नहीं होता सरकार का ना, तो पनिशमेंट भी कुछ कड़ोठोर नहीं होते हैं. इम्पोजिंग ए फाइन कॉमन पनिशमेंट जैसे होना चाहिए, जनरल सी बात है. कोई मतलब जासूस गिरी यहाँ पर नहीं चलता था, कि जिस प्रकार से चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में उस समय हुआ करते थे. ये गुप्ता पीरियड में जासूसी सिस्टम बहुत कम था, ना ही था. एडमिनिस्ट्रेशन वॉज सो एफिशिएंट, जासूसी नहीं था फिर भी प्रशासन बहुत ही मतलब एक तरह से एफिशिएंट था. रोड्स बहुत चिकना चुकना, साफ सुथरा, स्वच्छ और सुरक्षित. ट्रेवलर को कोई चिंतित नहीं था कि आप अगर आप माथा में सोना का कटोरी भी लेके जा रहे हैं, टोकरी भी, तो आपको कुछ छीनेगा नहीं. ही मेंशन द पीपल वेयर जनरली प्रॉस्पर्स एंड क्राइम्स वेयर नेग्लिजिबल. फायान हैड आल्सो अप्रिशिएटेड द एफिशिएंसी ऑफ द गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन एज ही वाज एबल टू ट्रेवल विदाउट एनी फियर थ्रू द गैंगेटिक वैली. ऑन द होल द एडमिनिस्ट्रेशन वॉज मोर लिबरल देन दैट द मौर्यास. मौर्यों की तुलना में तो कई गुना आगे उदार था ये. प्री गुप्ता पीरियड इन इंडिया विटनेस अ सीरीज ऑफ फॉरेन इन्वेजन. गुप्ता पीरियड के शुरुआती दौर में ही, मतलब आने से पहले ही, बहुत आक्रमण हो रहे थे, आपको पता ही होगा. इंडियन सोसाइटी हैड गिवन वे दोज फॉरनर्स हु हैड बिकम द परमानेंट रेजिडेंट हियर. तो जो बाहरी आए वो भारत के हीरा बनकर रह गए, सिवाय अंग्रेज के. बट ड्यूरिंग द गुप्ता पीरियड, लेकिन गुप्ता पीरियड में कास्ट सिस्टम बहुत ही भयानक रिजिड हो गया था. कास्ट सिस्टम ने एकदम गहराई पकड़ ली थी. ब्राह्मण ऑक्युपाइड टॉप लीडर, समाज के सबसे ऊंचे पायदान पर बैठा ब्राह्मण लोग. देवर गिगम, मतलब इनॉर्मस गिफ्ट मिलता था राजा के द्वारा, और भी लोग उसको गिफ्ट देते थे, जिसके कारण अनटचेबिलिटी जो था ना, प्रैक्टिस ऑफ अनटचेबिलिटी हैड स्लोली बिगन, शुरुआत हो गया था ड्यूरिंग दिस पीरियड. पायान मेंशन दैट चंडालास वेयर सेग्रीगेटेड फ्रॉम द सोसाइटी. चंडालास को बाहर रखा जाता था समाज से. वो लोग जब गुजरते थे ना, तो गला में वो डिब्बा लेकर ढक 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 बजाते थे, और थूकने के लिए वो मतलब पात्र रखते थे कि कहीं दूसरा जगह ना थूक दे. मतलब उनकी छाया से भी लोग डरते थे. चंडाल सिस्टम बहुत फेमस था उसमें. देयर मिजरेबल कंडीशन वाज इलैबोरेटेड बाय द चाइनीज ट्रेवलर. हालांकि मतलब कुछ जरूरत से ज़्यादा बता दिया गया चाइना या चाइनीज के ट्रेवलर पायान के द्वारा. शायद भारतीय स्थिति को कुछ बदतर प्रदर्शित कर दिया है क्या. सब कुछ अच्छा अच्छा था, तो फिर ये समाज व्यवस्था में इतना, मतलब एक तरफ आप बोल रहे हैं कि समाज व्यवस्था में खुल्लम छुट्टा था, और दूसरी तरफ बोल रहे हैं कि आप मतलब सो कोस्ट कहे तो कहीं ना कहीं जो जाति सिस्टम था वो बहुत ही गंभीरता से घर कर चुका था. अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, गुप्ता एरा विटनेस विच ऑफ द फॉलोइंग लिटरली कंट्रीब्यूशन. कौन कौन से इसमें आपको लगता है कि गुप्ता एरा में बहुत ही मतलब मुख्य प्रमुख लिटरली कंट्रीब्यूशन था, जैसे कि बृहद संहिता, क्या यह बराम अहिर के द्वारा लिखा गया है, सुत कलेगा सुत्ता और सुत्ता ओई टिका आनंद, कल्पसूत्र भद्रबाहु और पंचतंत्र विष्णुगुप्त. इसे विष्णुगुप्ता पंचतंत्र विष्णु शर्मा लिखा हुआ है, विष्णुगुप्त शर्मा ही हुआ वहाँ पर. बृहद संहिता तो बराम अहिर
जी हाँ, 1-4 देखिए, बृहद संहिता को बड़ा माहिर के द्वारा लिखा गया है गुप्ता पीरियड में। इट इज ए वर्क इन द संस्कृत लिटरेचर, बहुत ही बेहतरीन काम है इसमें। वाइड रेंजिंग सब्जेक्ट जैसे ह्यूमन इंटरेस्ट, इंक्लूडिंग जिसमें एस्ट्रोनॉमी, प्लेटनरी मूवमेंट्स, चंद्र ग्रहण, जितने प्रकार के ग्रहण होते हैं, वर्षा के बारे में, बादल के बारे में, उसके निर्माण के बारे में, फसलों के उत्पादन के, ग्रोथ के, परफ्यूम कैसे बनता है, आगे शादी ब्याह, डोमेस्टिक रिलेशन, सब चीज़ बताया गया इस बड़ा मिहिर के बृहद संहिता में। द वॉल्यूम एक्सपाउंड्स ऑन जेमस्टोन इवोल्यूशन क्राइटेरिया फाउंड इन गरुड़ा पुराण एंड एलोबोरेट ऑन द सेक्रेड 9 पर्ल्स फ्रॉम द सेम टेक्स्ट। इट कंटेन 106 चैप्टर फ्रॉम एंड इज डन एज ए ग्रेट कंपाइलेशन। सूत पिटक, ये सूत पिटक तो आनंद बाय आनंद के द्वारा लिखा गया है, इज अ पाली कलेक्शन ऑफ बुद्धिस्ट राइटिंग्स। सूत पिटक ऑफ द थेरावाद बुद्धिज्म, इट वॉज रिटन ड्यूरिंग द रेन ऑफ मौर्य। इट डील्स विद द डायलैक्ट एंड डिस्कोर्सेस ऑन द मॉरलिटी एंड डेथ, डील्स विद द धर्म। इस सूत पिटक में बताया गया है कि जीवन जीने के जो तरीके हैं, मॉरलिटी क्या है, नैतिकता क्या है, धर्म क्या है, थेरावाद बुद्धिज्म के बारे में बताया गया है। और ये एक तरह से मौर्यों के समय लिखा गया था। कल्प सूत्र जो कि भद्रबाहु के द्वारा लिखा गया है, एक जैन स्क्रिप्चर है, प्राकृत भाषा में लिखा हुआ है और ये मौर्यों के समय ही लिखा गया है। भी इट डील्स विद दी लाइफ स्टोरी ऑफ द दो मुख्य जैन तीर्थंकर के बारे में लिखा गया है, एक पारसनाथ, दूसरा महावीर के बारे में। इन द 8-day लॉन्ग फेस्टिवल प्रायुसन वाय जैन मॉन्ग कल्प सूत्र या कल्पा सूत्र इज रीड फॉर द जनरल जैन पीपल। पंचतंत्र स्टोरीज जो कि कंपोज किया गया विष्णु शर्मा ड्यूरिंग द गुप्ता पीरियड, ये गुप्ता पीरियड की कहानी है। इन संस्कृत वर्सेस एंड प्रोज अरेंज विद इन द फ्रेम स्टोरी विद द रेफरेंस टू द चोला एडमिनिस्ट्रेशन, व्हाट वाज कॉल्ड पूर्वा वरी वरी थीना निकल्लम, पूर्वा वरी थीना थिनाई कल्लम, क्या यार ये चोला एडमिनिस्ट्रेशन के समय क्या था, ये लैंड रेवेन्यू डिपार्टमेंट का इतना बड़ा का नाम रखा है चोला हेड या चोलास, हैड एन एक्सीलेंट सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। एम्पायर कहिए या राजा कहिए, वो टॉप प्रशासन में सबसे उच्च पदों पर बैठा व्यक्ति राजा था। द एक्सटेंट एंड द रिसोर्सेज ऑफ द चोला एम्पायर इंक्रीज द पावर एंड द प्रेस्टीज ऑफ द मोनार्की। द बिग कैपिटल सिटी जैसे कि तंजोर, गंगईकोंड चोलपुरम, द लार्ज रॉयल कोर्ट्स, एक्सटेंसिव ग्रांट्स टू द टेम्पल्स रिवील द अथॉरिटी ऑफ द किंग। राजा की एक तरह से शक्ति का प्रतीक था ये सब, बड़ा बड़ा साम्राज्य, बड़ा बड़ा मंदिर में दान, बड़ा बड़ा मतलब एक तरह से भव्य, एक तरह से आयोजन। दे अंडरटुक रॉयल टूर्स टू इंक्रीज द एफिशिएंसी ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन। देयर वाज एलोबोरेट एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी कंप्राइजिंग वेरियस ऑफिशियल कोल्ड पेरुंदम सिरुंदम पेरुंदन पेरुंदनम Sirundannam. The land revenue department was well organized. It was called land revenue. बहुत ही बहुत ही बहुत ही बेहतरीन organized था यार। उसको कहा जा रहा था पूरा पूरा भू भारी थीना कल थीनाए कल कल्लम। All lands were carefully surveyed, classified for assessment of revenue. The residential portion of the village was called Urnattam.
these and other lands such as the lands belonging to the temples were exempted from tax. Beside land revenue, there were tolls and customs on goods taken from one place to another, various kinds of professional taxes, dues levied on ceremonial occasion like marriage, judicial fines. During the hard times, there were remission of taxes. Kulotunga Pratham became famous by abolishing tolls and earned the title Sungam Tavirta Cholan. Sungam Tavirta Cholan. The main items of a government expenditure were the king and his court, army, navy, road, irrigation, tanks, canals. Which of the following pair are correctly matched? Kottam, Visay, Mandalam. Kottam, Mandalam is the Chola Empire. Yeah. Visay is the administration of Rashtrakuta. Maybe. And Pallavas had a Kottam. Pallavas had a well-organized administrative system. Pallava state was divided into Kottam. Pallavo ka jo samraj tha, raj. Pallavo ka raj ko chote chote hisson mein bata gaya tha, usko Kottam kaate the, Kottam. The Kottam administrators administered by official appointed by the king. The king at the center of the administration, in which he was assisted by able ministers. He was fountain of justice. He maintained a well-trained army. Rashtrakuta Empire was divided into several provinces called Rashtrakuts. Rashtrakut Samraj bhi chote chote rajyon mein tuta hua tha, jisko प्रोविंस को कहते थे राष्ट्रास अंडर द कंट्रोल ऑफ राष्ट्रपतिस. दे वेयर राष्ट्रपतिस को भी राष्ट्र को भी बांटा गया था छोटे छोटे मतलब डिस्ट्रिक्ट में जिसको विषय कहते थे विषय डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट बाय विषयपतिस. और भी छोटे टुकड़े हुए थे विषय को भुक्ति में बांटा गया था जिसमें 50 से 70 गाँव हुआ करता था जो भोगपति के द्वारा कंट्रोल किया जाता था. The officers were directly appointed by the central government. The village administrator was carried by the village headman. However, the village assemblies played a significant role in the village administration. Chola Empire was divided into mandalams. Chola Empire ko bhi mandalam mein toda gaya tha aur pratyek mandalam ko Valnadu mein aur phir Valnadu ko phir Nadu mein. So each Nadu there were a number of autonomous village. Only the royal princes or the officer were in charge of mandalams. Mandalam to keval aur keval princes ke haath mein hota tha, Rajkumar ke haath mein. Jabki Valnadu jo hai wo Periniyattar ke haath mein hota tha, under the Periniyattar ya Periniyattar. Aur Nadu hota tha Nattar ke andar, Nadu. टाउन वॉज नन एज नगरम. टाउन को नगर कहते थे और इसका एडमिनिस्ट्रेशन जो था वो नगर नगरत्तार के द्वारा किया जाता नगरत्तार के द्वारा. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. हर्षचरित, रत्नावली, नागदन. रत्नावली और नागदन वो हर्षचरित हर्षचरित तो हर्ष के द्वारा लिखा, रत्नावली और नागदन तीनों के तीनों नहीं भैया दो और तीन, क्योंकि हर्षचरित तो हर्ष के द्वारा लिखा गया ना, हर्षचरित बानभट्ट के द्वारा लिखा गया शायद, भूल गया मैं.
हर्ष ऑल्सो नोन एज हर्ष वर्धना द सेकेंड सन ऑफ प्रभाकर वर्धन और यंग ब्रदर ऑफ राज्यवर्धन। और हर्षवर्धन जो 646 से 747 एडी तक शासन करता है उत्तर भारत में। हर्ष हिमसेल्फ वाज अ ग्रेट स्कॉलर एंड हु पैट्रोनाइज्ड एंड स्पॉन्सर्ड मेनी पोएट्स लाइक बाणभट्ट एंड मौर्या मयूरा। बाणभट्ट मयूरा वी कम टू नो द लाइफ हिस्ट्री फ्रॉम द फेमस वर्क हर्ष चरितम जो कि बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया। बिल्कुल सही जवाब। एंड फॉरमोस्ट संस्कृत प्रोज राइटर थे ये हर्ष। इज ए कंपोजर ऑफ 3 संस्कृत वर्क नागदंत रत्नावली और प्रियदर्शिका जिनके द्वारा लिखा गया। नागदंत रत्नावली और प्रियदर्शिका द फर्स्ट ऑफ द फर्स्ट जो नागदंत है वो नाटक है और जो रत्नावली और प्रियदर्शिका है वो नाटक नहीं है कहानी है। नागदंता इज अ प्ले इन द 5 acts डिस्क्राइब सेल्फ सेक्रीफाइसेस ऑफ जिमूत वाहन। ये जिमूत वाहन के सेल्फ सेक्रीफाइस को दिखाता है। द प्रिंस ऑफ विद्याधर बिसाइड द मेन थीम देयर इज अ इंटरेस्टिंग सब प्लॉट इन द ड्रामा इन विच हीरो लव ऑफ माल्यावती हैज बीन डिपिक्टेड। इसमें एक प्रेम कथा को दिखाया गया है माल्यावती के प्रेम कथा। रत्नावली ये भी हर्ष के एक मास्टरपीस नाटिका है। इन द 4 acts विच डीले द स्टोरी डील्स द स्टोरी ऑफ द यूनियन किंग उदयन एंड द रत्नावली डॉटर ऑफ द किंग ऑफ सिलोन श्रीलंका की बेटी की पुत्री रत्नावली और किंग राजा उदयन की कहानी है रत्नावली। प्रियदर्शिका इज ऑल्सो नाटिका इन 4 acts having for its theme the union udayan and pridarshika the daughter of the king daidra varman। इसी के साथ यहां समाप्त किया जाता है आज का लेसन। धन्यवाद।